अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गुड़िया के चटखारे। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आपके लिए कोई रेसिपी नहीं, एक ज़बरदस्त रेमेडी लेकर आए हैं नज़ला खांसी ज़ुकाम के लिए। बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी, आप भी इसे यूज़ करें। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे हमने सबसे पहले 1 कप पानी ले लिया है। हम नज़ला खांसी ज़ुकाम के लिए एक कहवा बना रहे हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बनता है ये कहवा। इसके लिए हमने दो चुटकी के करीब पत्ती लिए, सिर्फ इतनी सी यूज़ करेंगे हम इसमें। आधी चम्मच हमने सौंफ लिए, 4 अदद लौंग लिए और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है। दो सब्जी इलायची लिए, अदरक लिया है बिल्कुल थोड़ा सा इस तरह से जूलियन कट, ये ऐड करेंगे। और चीनी लिए हमने यहाँ पे 2 चम्मच। अगर आपके पास गुड़ अवेलेबल है तो आप इसमें गुड़ डाल दें तो वो तो वेलेंट गुड़ हो जाएगा। अब हमारे पास अभी इस वक्त गुड़ नहीं है, इसलिए हम इसमें चीनी का इस्तेमाल कर रहे हैं। 2 चम्मच इसमें चीनी हमने ऐड कर दी है। अब हम इसे पकाएंगे, इतना पकाएंगे कि 1 कप से आधा कप रह जाए। ये देखें, ये इतना सा रह गया है पक पक के। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ये इसे आप नॉर्मली डेज में भी यूज़ कर सकते हैं फॉर वेट लॉस। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। आप इसे बना के पिएं और आपको बहुत हल्का फुल्का महसूस होगा। आप इसे बनाएं और खूब इंजॉय करें। ये देखें, रेडी हो चुका है। आप भी इसे बनाएं, पिएं और बीमारी को दूर भगाएं। बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। इसे आप नॉर्मली डेज में भी यूज़ कर सकते हैं फॉर वेट लॉस। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये, आपको बहुत फ़ायदा देगी ये। अगर आपको ये रेमेडी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, ताकि इससे आने वाली मेरी हर रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। फिर लौटूंगी इसी तरह मज़ेदार रेमेडी और मज़ेदार रेसिपी के साथ। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।